वालेकुम दोस्तों। उम्मीद है कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। मेरा नाम है जी मोहम्मद सईद अनवर। आज हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे वो है रेफ्रिजरेशन और एयर कंडीशनिंग की डेफिनेशन। सबसे पहले मैं आपको एयर कंडीशनिंग की थोड़ी सी तारीफ़ करके बताऊंगा। तो वो इल्म या साइंस जिसकी मदद से किसी बंद जगह पर इर्द गिर्द के दर्जा हरारत से कम दर्जा हरारत पैदा कर इससे एयर कंडीशनिंग कहते हैं। ये देखें जी, ये है जी एयर कंडीशनिंग की जो एक डेफिनेशन है। वो इल्म या साइंस जिसकी मदद से किसी बंद जगह पर इर्द गिर्द के दर्जा हरारत से कम दर्जा हरारत पैदा कर सकें, इसे एयर कंडीशनिंग कहते हैं। मिसाल के तौर पर गर्मियों में जब हम किसी कमरे में दाखिल होते हैं तो वहाँ पे रूम टेम्परेचर बाहर के टेम्परेचर से बहुत ज़्यादा कम होता है। तो जो अंदर वाला टेम्परेचर होता है वो इसलिए कम होता है कि वहाँ पे एयर कंडीशनिंग की गई होती है, जिसके चलने की वजह से वहाँ का दर्जा हरारत जो है वो काफ़ी कम हो चुका होता है। इसे कहते हैं जी एयर कंडीशनिंग। अब मैं आपको रेफ्रिजरेशन की जो डेफिनेशन है वो कर सकता हूँ। वो इल्म या साइंस जिसकी मदद से किसी कम बंद जगह पर या थोड़ी सी जगह पर मसनूई ठंडक पैदा की जाए, उससे ये है जी रेफ्रिजरेशन की डेफिनेशन। वो इल्म या साइंस जिसकी मदद से किसी कम बंद जगह पर या थोड़ी सी जगह पर मसनूई ठंडक पैदा की जाए, उसे रेफ्रिजरेशन कहते हैं। रेफ्रिजरेशन ऐसे है जैसे मिसाल के तौर पर अब हमारे घर एक रेफ्रिजरेटर होता है जिसमें हम मसनूई ठंडक पैदा की गई होती है।
जो एयर कंडीशनिंग का सिस्टम है वो भी एक मसनूई तरीका ही है, लेकिन वो कह लें कि जो बड़े बड़े शॉपिंग मॉल हो गए या बड़े कमरे होते हैं उनमें, या जैसे ऑफिस हो गए सरकारी या प्राइवेट जो बिल्डिंग्स होती हैं उनमें की गई होती है। जो रेफ्रिजरेशन का सिस्टम है ये हमें मिसाल के तौर पर घरों में जैसे रेफ्रिजरेटर हो गया या डीप फ्रीज़र हो गया, थोड़ी सी जगह पर करके जो हमारी रोज़मर्रा की चीज़ें हैं जैसे फ्रूट हो गए, सब्जियां हो गई और चिकन वगैरह हो गया, उसको महफूज करने के लिए हम ये इस्तेमाल करते हैं। और अगर हम चले जाएं बड़े शॉपिंग मॉल हो गए या जहाँ पे ग्रॉसरी की चीज़ें वगैरह मिलती हैं, अक्सर वहाँ पे आपने देखा है जैसे वहाँ पे मीट हो गया, चिकन, इस तरह ये हो गए, और जो जूसेस वगैरह होते हैं और आइसक्रीम वगैरह, वो बड़ी बड़ी एक अलमारी टैब या कैबिनेट टैब जो होती हैं उनमें सेव की गई होती हैं। ये जो हमारा घर में जो इस सिस्टम इस्तेमाल होता है रेफ्रिजरेशन और डीप फ्रीज़र वगैरह, ये होते हैं घरेलू इस्तेमाल के लिए, और वो जो शॉपिंग मॉल में होते हैं वो हो जाते हैं जी कमर्शियल इस्तेमाल के लिए। तो भले वो कमर्शियल हो, भले वो घरेलू जो रेफ्रिजरेशन है वो, इसकी जो डेफिनेशन है वो यही है। और एयर कंडीशनिंग की जो है भले वो भी बड़े पैमाने पे भी हो या छोटे पैमाने पे, उसकी जो डेफिनेशन है वो भी यही बनती है। होप कि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी, अच्छी लगी तो शेयर करें फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर के साथ, और जो हमारे चैनल पे नए हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि हमारी नए आने वाली हर वीडियो जो है उनको मिल सके। ओके जी, अस्सलाम वालेकुम।